तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं मेरे हाथ में मोबाइल है और इसमें प्रॉब्लम है साउंड का, जो कि लो साउंड यानी कम आवाज़ इसमें निकल रहा है। जब इस फ़ोन को ख़रीदा था तो आवाज़ काफ़ी ज़्यादा था, लेकिन अभी बिल्कुल कम हो चुका है। तो यहाँ पे इसका कारण क्या है दोस्तों, मैं आप लोग को बताऊँगा। वीडियो को पूरी तरह से लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपका भी फ़ोन का आवाज़ बिल्कुल 100% बढ़ जाएगा। तो जैसे कि देख सकते हैं आवाज़ मैं बढ़ा रहा हूँ तो बिल्कुल कम आवाज़ दे रहा है। इसमें 4 गुना आवाज़ था, जो कि 3 गुना आवाज़ इसमें कम हो चुका है। मात्र 1 गुना आवाज़ इसमें दे रहा है अभी। तो किसी का स्पीकर ऊपर में रहता है, 2 स्पीकर रहता है, तो ऊपर में भी रहता है छेदा जाली और नीचे में भी रहता है। देख सकते हैं इस प्रकार से 3 छेदा है, जो कि स्पीकर का जाली इसमें अंदर लगा हुआ रहता है। अगर डस्ट जाने के बाद पर्दा जो होता है वो जाम हो जाते हैं, अंदर का आवाज़ नहीं निकलता है। तो सुई से आप इस प्रकार से, मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ, इस प्रकार से सुई से जितने भी छेदे हैं सभी में हल्का सा डाल के हल्का सा फ्री कर दें, पर्दा हल्का फाड़ दें, ताकि दोस्तों स्पीकर का पर्दा नहीं फटेगा, ऐसा बात नहीं है। तो देख सकते हैं बिल्कुल आवाज़ बढ़ रहा है, आप लोग को सुनाई देता होगा। तो इस प्रकार से मैं सभी छेदों में डालने के बाद देख सकते हैं बिल्कुल आवाज़ बिल्कुल बढ़ चुका है, पहले का जैसा आवाज़ बिल्कुल आ रहा है। चारों का 4 गुना आवाज़ मेरा वापस हो चुका है। तो इस प्रकार से अगर आप कीजिएगा तो 100% है कि आपका आवाज़ पहले का जैसा आना शुरू हो जाएंगे अपने मोबाइल में। तो मैंने यूज किया है दोस्तों बहुत सारे फ़ोन में, तो आवाज़ मेरा 100% है कि बढ़ गया है। बिना स्पीकर बदले ही मेरा फ़ोन का स्पीकर आवाज़ बिल्कुल बढ़ चुका है। तो दोस्तों मिलते हैं इससे भी अच्छी वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।